नमस्कार दोस्तों एक बार फिर से स्वागत है आपका अपना चैनल A to Z रिपेयरिंग में। दोस्तों ये सैमसंग का 32 इंच LCD टीवी है और इसमें रेड लाइट ब्लिंकिंग का प्रॉब्लम है। तो दोस्तों ये टीवी जब मेरे पास आया था तो ये बिल्कुल डेड था। तो इस टीवी को मैं अभी ऑन कर लिया हूँ और ऑन करने के बाद में इसमें जो प्रॉब्लम है वो रेड लाइट ब्लिंकिंग का है। मैं आपको दिखा देता हूँ। तो दोस्तों देख सकते हैं कि इसका रेड लाइट ब्लिंक हो रहा है और ये हमारा डिस्प्ले पर कोई भी लाइट वाइट नहीं है। तो आज के वीडियो में मैं इसको ठीक करके आपको दिखाने वाला हूं। तो दोस्तों वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि यदि आप हमारे चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बगल में जो बेल का आइकन दिख रहा है उसे प्रेस कर ऑल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लें ताकि हमारी आने वाली वीडियो आप तक पहुँचे सबसे पहले। और दोस्तों यदि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिए हैं तो बहुत बहुत धन्यवाद। तो सबसे पहले तो इसका वोल्टेज को चेक करना होगा। तो देखना है कि इसका सारा वोल्टेज प्रॉपर मिल रहा है कि नहीं। तो मीटर को 20 वोल्ट DC रेंज में सेट करना है और एक प्रोड को ग्राउंड पे रखना है और यहाँ पे जो हमारा कार्ड पर जो इनपुट वोल्टेज है वो सभी को चेक करना है। तो मीटर का माइनस प्रोड को ग्राउंड में लगा देते हैं और यहाँ पे सारा वोल्टेज को बारी बारी से चेक करते हैं। तो देख सकते हैं यहाँ का वोल्टेज जो है वो 3 वोल्ट 4 वोल्ट 5 वोल्ट इस तरह से जो है बन रहा है, ठीक है। यानी कि इसका वोल्टेज जो है स्टेबल नहीं रह रहा है। और आगे का वोल्टेज देखते हैं। तो दोस्तों इसमें सारा वोल्टेज जो है फ्लक्चुएट कर रहा है। तो सबसे पहले तो ये जानना होगा कि ये पावर सप्लाई का फॉल्ट है या ये कार्ड का, ठीक है। तो जैसा कि मैं आपको बताया कि ये यूनिवर्सल मॉड्यूल को इसमें मैं लगा चुका हूँ। तो ये मॉड्यूल को लगाने के बाद में हमारा प्रॉब्लम सॉल्व हो जाना चाहिए, पर ये प्रॉब्लम फ्लक्चुएट जो कर रहा है तो इसके लिए एक कैपेसिटर होता है जो कि मैं आपको दिखा देता हूँ सर्किट डायग्राम के माध्यम से कि वो कौन सा कैपेसिटर है। वो कैपेसिटर बदल के एक बार चेक करना होता है, ठीक है। तो दोस्तों ये हमारा पावर सप्लाई का SMPS ट्रांसफार्मर का सर्किट है जो कि हमारा प्राइमरी सेक्शन का है। ये तो प्राइमरी सेक्शन का ट्रांसफार्मर में 4 वायर होते हैं, आपको पता होगा। तो ये वायर हमारा जो हो गया ये प्लस का हो गया, ठीक है। तो हमारा जो फिल्टर कंडेंसर लगा होता है तो इसका प्लस से जो है इसमें चला जाता है, यानी कि यह हमारा प्लस सप्लाई है जो कि ट्रांसफार्मर पे गया है और इधर से यहाँ पे आया हुआ है, ठीक है। और ये फिल्टर कंडेंसर का माइनस से भी जो एक सप्लाई ट्रांसफार्मर पे चला जाता है जो कि हमारा इस तरह से है कनेक्शन किया हुआ। तो यहाँ पे जब माइनस गया तो यहाँ से हमारा आउट होता है, ठीक है, ये प्राइमरी सेक्शन में ही। और यहाँ से एक डायोड लगा हुआ होता है जो कि डायोड का माइनस इधर है और प्लस इधर है। तो यहाँ पे एक कंडेंसर लगा होता है, ठीक है। माइनस में, और ये कंडेंसर का हमारा प्लस है और ये हमारा माइनस है। तो ये कैपेसिटर अगर ख़राब हो जाएगा तो हमारा वोल्टेज फ्लक्चुएट जो है करने का प्रॉब्लम क्रिएट होगा, यानी कि पावर सप्लाई में कोई भी वोल्टेज जो है स्टेबल नहीं होगा, फ्लक्चुएट करते रहेगा, ठीक है। तो ये कंडेंसर कौन सा है ये मैं आपको पावर सप्लाई में दिखा देता हूँ। तो दोस्तों देख सकते हैं जैसा कि ये दोनों लेग जो हमारा कंडेंसर का माइनस प्लस का लेग है तो इसमें हमारा प्लस का लेग ये वाला है। तो मीटर का एक प्रोड को प्लस लेग पे रखना है, कंडेंसर का प्लस लेग पे। और ये हमारा SMPS ट्रांसफार्मर का 4 कनेक्शन है। तो चारों कनेक्शन पे बारी बारी से मीटर का प्रोड को रख करके चेक करना है कि हमारा प्लस वाला पॉइंट कौन सा है। तो दोस्तों देख सकते हैं ये हमारा प्लस का पॉइंट है और ये प्लस का पॉइंट, ये दोनों प्लस का पॉइंट है, यानी कि कंडेंसर का एक लेग पे प्लस आता है और दूसरा से निकलता है, ठीक है। और अब जो माइनस का कनेक्शन चेक करना है तो ये हमारा कंडेंसर का माइनस लेग है। तो मीटर का एक प्रोड को कंडेंसर का माइनस पे रखना है और बारी बारी से SMPS ट्रांसफार्मर के कनेक्शन पे रखना है। तो देख सकते हैं यहाँ पे हमारा इन हो रहा है माइनस सप्लाई और यहाँ से आउट हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ से देख सकते हैं एक रेजिस्टेंस लगा हुआ है और यहाँ से एक जम्फर लगा हुआ है, यहाँ पे आया हुआ है, ठीक है। और ये जम्फर के बाद से जो है एक डायोड लगा हुआ है यहाँ पे। तो ये डायोड का प्लस पर ही देखना है कि कौन सा कंडेंसर लगा हुआ है। तो यहाँ पे डायोड पर देख सकते हैं यहाँ पे एक कंडेंसर है जो कि ये वाला है, ये वाला कंडेंसर। तो ये वाला कंडेंसर कितना MF का है, बहुत कम MF का रहता है, 100 वोल्ट
बहुत कम एमएफ का रहता है, कितना है देख लेते हैं। तो ये हमारा कंडेंसर 47 एमएफ 50 वोल्ट का है। तो चलिए यहाँ पे कंडेंसर लगा लेते हैं 47 एमएफ 50 वोल्ट का। तो दोस्तों अभी हमारे पास 47 एमएफ 63 वोल्ट का कंडेंसर है। तो चलिए इसी को लगा लेते हैं। तो दोस्तों इसका कंडेंसर को बदलने के बाद में एक बार इसका वोल्टेज को मैं आपको चेक करके दिखा देता हूँ कि इसका वोल्टेज अभी फ्लक्चुएशन कर रहा है या नहीं। देख सकते हैं यहाँ पे 12.99 वोल्ट आ रहा है, यानी कि 13 वोल्ट आ रहा है। और यहाँ पे हमारा जो है 12 वोल्ट यहाँ भी, और यहाँ पे देख सकते हैं 5 वोल्ट आ रहा है, यानी कि 12 वोल्ट और 5 वोल्ट जो हमारा प्रॉपर मिल रहा है। ठीक है, तो ये जो रेड लाइट ब्लिंकिंग का फॉल्ट था वो ठीक हो चुका है। मैं आपको दिखा देता हूँ। तो दोस्तों इसमें मैं लाइन दे चुका हूँ, और लाइन देने के बाद में तो देख सकते हैं रेड लाइट ब्लिंकिंग का जो फॉल्ट था वो ठीक हो चुका है। ये स्लोली ब्लिंक कर रहा है, यानी कि ये 4-5 बार ब्लिंक करने के बाद में ये स्टैंड बाई से रिलीज हो जाता है और ये लाइट जो है बंद हो जाएगा। तो अभी देख सकते हैं कि इसका जो इंडिकेटर है वो 4-5 बार ब्लिंक करके जो है बंद हो चुका है, यानी कि हमारा एलसीडी जो है स्टैंड बाई से रिलीज हो चुका है। बट पहले क्या होता था कि बहुत जल्दी जो है ये लाइट ब्लिंक करता था और ब्लिंक करते रहता था और स्टैंड बाई से रिलीज नहीं होता था। बट दोस्तों इसमें बैकलाइट का भी प्रॉब्लम है। तो दोस्तों बैकलाइट का रिपेयरिंग करना एक ही वीडियो में बहुत लंबा हो जाएगा। तो आगे के वीडियो में मैं बताऊंगा कि इसका बैकलाइट का रिपेयरिंग कैसे करते हैं। तो आज के वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूँ कि ये जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। और दोस्तों जानकारी अच्छी लगी होगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों में शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।